वेलकम बैक टू गाइस माय चैनल। तो गाइस आज मैं आपके लिए एक लेके आया हूँ गेम जो कि फाइटर फाइटर प्ले है, जिसका नाम स्काई कॉम्बैट है। तो गाइस अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और साथ में बेल आइकन वाले बटन को भी जरूर दबाइए ताकि हमारी हर आने वाली ऐसी वीडियो आपको ज़रूर मिले। तो ये मेरी गेम स्काई कॉम्बैट। तो भाई ये रही मेरी गेम जो कि मैंने पहले इंस्टॉल करके लगाई हुई है, तो हो जाती है। तो गाइस नीचे आप इसकी पिक्चर भी चेक कर सकते हैं जो कि मामूली नहीं है, देख सकते हैं ना आप, दिख रहा है ना, सही कहा ना मैंने। तो गाइस अब मैं मिलता हूँ, तब तक मैं वीडियो को थोड़ा स्किप करता हूँ। और हो गई, मैं प्ले कर लेता हूँ। मैं तो वॉल्यूम कम कर लिया था ना, नहीं वॉल्यूम तो मैं उतने जब मैं इसको भी कनेक्ट कर लेता हूँ। लोडिंग अलाउ, नीचे तो लोडिंग हो रही है। यार ये लोडिंग बहुत स्लो हो रही है। यार इसकी लोडिंग बहुत स्लो हो रही है, मैं आपको थोड़ी देर बाद में मिलता हूँ। तो हो गया गाइस मेरी लोडिंग कंप्लीट। तो अभी यहाँ पर कुछ देख सकते हैं, हमारे सामने कुछ ऐसे कहीं इंटरफेस हो रहा है, इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं। तो मेरी बात अच्छा ठीक है, वो ठीक है। नीचे तो वो आया वो आया वो आया वो आया वो आया वो आया। हमें करना क्या है वैसे? मुझे तो कुछ समझ लग रही इस गेम की। ठीक है वो लग गया। कैसा मेरे बच्चू। तो ये है इनके वो अब मैं इसको सीधा कर देता हूँ। ओ ये मर गया, ये मर गए। अब चलो अब इसको ऊपर से उठाते हैं। अब इसके लेकर सीधा उस हरे निशान के पास में जाना है। तो अगर आप मैंने अगर वीडियो चली गई तो उसको लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास भी आ जाए। तो हम पहुंच गए। ठीक है, वो कह रहे थोड़ा नीचे रो। तो यहाँ पर इनके बड़े बड़े जहाज खड़े हुए हैं, अब इनकी खैर नहीं। ठीक है, दुश्मन ऊपर मैप के पास है, वो आप देख सकते हैं। हम इस मैप के मुताबिक ही जाएंगे। सॉरी
तो मुझे थोड़ा ऊपर जाना पड़ेगा, थोड़ा हो इतना ही है मेरा। अबे सीधा वो ना, ये तो गया स्पीड कम है। ये मत ताकि अबे मर गया। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तब हम मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए अल्लाह।